दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि गर्मियों में अगर आपको सर्दी जुकाम खांसी ऐसी समस्या है तो उसको आप कैसे दूर कर सकते हैं। बहुत ही इफ़ेक्टिव आजमाया हुआ नुस्खा है, घरेलू उपचार है, 100% काम करने वाला ये नुस्खा मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे दूसरों के साथ भी शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। और वीडियो पसंद आए तो अपनी लाइक देना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि जब आपके लाइक आते हैं तो मोटिवेशन होता है, हमें लगता है कि हमारी मेहनत आपको पसंद आ रही है। तो चलिए बताती हूँ कि ये शरबत जो बना है, जूस जो बना है, ये जो काढ़ा बना है, इसको आप कोई भी नाम दे सकते हैं। ये कैसे बन के तैयार होता है, जैसा कि आपने देखा कि इसमें जो पत्तियाँ आपको दिख रही हैं ये बहुत हेल्दी है, और ये जो छोटी पत्ती दिखा रहे हैं ना ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ये है गुआवा लीफ यानी अमरूद की पत्तियाँ। तो दोस्तों अमरूद की पत्तियां हमारे स्वास्थ्य के लिए, हमारे कई सारी बीमारियों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। मुंह में अगर छाले पड़ जाए या कई सारी ऐसी समस्याएं होती हैं जिनको सिर्फ हम अमरूद की पत्तियों से ही दूर करते हैं। इनके फ़ायदों के बारे में हम आपको अलग से एक वीडियो देंगे कि इसके कितने सारे फ़ायदे होते हैं और इसका उपयोग आप उन बीमारियों में कैसे कर सकते हैं। आज मैं आपको सिर्फ ये बताने जा रही हूँ कि अमरूद की पत्तियों से अगर गर्मियों के सीज़न में आपको सर्दी खांसी जुकाम ऐसी समस्या हो जाती है तो उसे आप कैसे दूर करेंगे। दोस्तों अमरूद की पत्तियों के साथ जो आज हम आपको काढ़ा बना के दिखाएंगे ना, इस काढ़े को अगर आप पीते हैं तो ये जो मौसम चेंज होने पे सर्दी जुकाम हो जाता है, अक्सर गले में खराश रहती है, गले से आवाज़ नहीं आती, ऐसा लगता है कफ गले में फंसा हुआ है, वो सारी समस्या आपकी दूर हो जाएगी। यहाँ तक कि जुकाम सर्दी है, आपको एक दिन में ही इस काढ़े से बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। तो आपको इस काढ़े के लिए कि जो छोटी पत्तियाँ कोमल पत्तियाँ होती है ना, इनको अगर आप सुबह सुबह ऐसे ही खाली पेट अगर चबा के खा लेते हैं तो मुंह में कितने भी तरह के, अगर आपको इन्फेक्शन है, मुंह से बदबू आती है, दांतों में पायरिया है, पीलापन है, मुंह में छाले हैं, इन सारी समस्याओं को ये छोटी पत्तियां अपने आप में इतने ज़्यादा मेडिकेटेड इफ़ेक्ट होते हैं कि बिना दवा के ही ठीक कर सकते हैं। और इसको आप काढ़े में भी ज़रूर यूज़ किया करिए। तो ये अमरूद की वो कोमल पत्तियाँ होती हैं, देखिए जो नई नई निकली रहती हैं उस तरह की पत्तियाँ हैं। अब देखिए काढ़े को बनाने के लिए हम क्या करेंगे। यहाँ पे अगर आपको 1 गिलास के करीब आपको काढ़ा बनाना है तो आप इसमें 2 गिलास पानी ऐड करेंगे। ये देखिए छोटी जो पत्तियाँ इनको भी इसमें हम डाल दे रहे हैं, और 4 से 5 आप फ्रेश बिल्कुल ताज़ी पत्तियाँ जो होंगी उनको आप लीजिएगा। बहुत ज़्यादा दाग धब्बे वाली पत्तियों को नहीं लेना है। और सबसे पहले तो क्या करना है, जैसे देखा आपने, इसको हमने पहले भिगा के रखा था, भिगा के धुल के वॉश करके इसको पानी के अंदर इस तरह रख देते हैं तो जल्दी सूखती भी नहीं है पत्तियाँ। आप 2 दिन 3 दिन पानी बदल बदल के अगर उसमें रखते हैं पत्तियाँ तो आपकी चल जाती हैं। रोज़ पानी बदल दीजिए, उसमें इस तरह जो डंठल है डंठल के साथ ही रखते हैं तो 2-3 दिन तक ये पत्ती आपको फ्रेश मिल जाती है। तो इस तरह पानी में इसको भिगा के हमने रखा था, देखिए। और ये जो पत्तियाँ हैं, जो कोमल कोमल जो पत्तियाँ वो भी हम 2 से 3 पीस डाल दे रहे हैं, और ताज़ी पत्तियाँ जो बड़ी पत्तियाँ हैं उनको भी 2 से 3 पत्तियाँ के करीब डाल दे रहे हैं। यानी सिर्फ बड़ी पत्ती लेंगे तो 4 से 5 पत्ती आप इस तरह ले सकते हैं, और दाग धब्बे वाली पत्तियां बिल्कुल नहीं लेंगे। ये देखिए इस तरह से ले लिए। अब इसमें आप डाल देंगे 2 गिलास के करीब पानी। जैसे मीडियम साइज़ का जो घर में स्टील का गिलास आता है उससे आप नापेंगे तो 2 गिलास लीजिए। यहाँ पे हम कांच का गिलास है, ये मीडियम साइज़ से थोड़ा छोटा है तो उससे हम 4 गिलास के करीब यहाँ पे पानी डाल रहे हैं। यानी जो काढ़ा है ना, आधा जब क्वांटिटी में हो जाएगा तब तक आपको इसको पकाना है, जिससे जो पत्तियाँ हैं इसके तत्व आ जाए। और इसमें कुछ ऐसे और भी चीज़ डालेंगे जिससे आपकी जुकाम खांसी सर्दी एक दिन में ही आपको इससे राहत मिल जाएगा। बहुत बढ़िया सा ये उपचार है। तो पत्तियों को डालने के बाद अब इसमें हम पानी ऐड कर दे रहे हैं। तो जैसे हमने कहा है कि देखिए मीडियम ग्लास, ये छोटे साइज़ का ग्लास है तो इसे हम 4 गिलास के करीब इसमें पानी डाल दे रहे हैं। पानी डालने के बाद अभी देखिए इसमें एक चीज़ और ऐड करेंगे, उसके साथ आपको इसको पकाना है। तो 4 गिलास सबसे पहले पानी ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए 3 गिलास ये हो गया है। 3 गिलास के बाद एक चौथा गिलास लास्ट गिलास डालेंगे, और जैसे घर में जो स्टील का गिलास आता है ना तो उससे आप 2 ही गिलास लीजिएगा। तो ये देखिए 4 गिलास हो गया है। अब इसको हम क्या करेंगे, इसको रखने से पहले यहाँ पे हम आधी इंची का आप इसमें अदरक ऐड जरूर करिएगा। अदरक जो होता है हमारे खांसी जुकाम गले के इन्फेक्शन उनको दूर करने में काफ़ी हेल्प करता है। तो जब अमरूद की पत्तियों के साथ मिक्स होगा तो ये काढ़ा बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद बन जाता है। तो दोस्तों इसको हमने गैस स्टोव पे चढ़ा दिया है। अब गैस को ऑन कर देते हैं। उसके बाद ये अदरक है, उसके आधी इंची अदरक को कद्दूकस कर लेते हैं। कद्दूकस करके इसके अंदर ऐड करेंगे, आप चाहे तो कूट के भी डाल सकते हैं। आपको इसमें 1 चम्मच के करीब अदरक भी ऐड करना है। तो यहाँ पे देखिए हमने कद्दूकस करके रख लिया है अदरक को। तो यहाँ पे 1 चम्मच के करीब हम अदरक डालने जा रहे हैं।
ये देखिए अदरक हमने इसमें ऐड कर दिया है। अब इसको हम अच्छे से बॉयल करेंगे 5 मिनट के लिए, यानी आँच को बिल्कुल लो टू मीडियम पे, धीमी आँच पे रख के इसे धीमे धीमे पकने दीजिए 5 मिनट तक। जब ये पक जाता है तो इसका कलर बिल्कुल बदल जाएगा और ये हमारा बढ़िया सा मैजिकल ये हमारे लिए जो काढ़ा है बन के तैयार होगा। इसके अलावा लास्ट में एक चीज़ और डालेंगे, उसको आप डालना बिल्कुल मत भूलिएगा, उससे और भी इफेक्टिव हमारा काढ़ा बन के तैयार होता है। तो यहाँ पे देखिए हमने अदरक डाल दिया है। अब इसे हम ऐसे ही आँच को देखिए लो पे कर दे रहे हैं, लो टू मीडियम पे, और उसको पकने देते हैं। दोस्तों आप देख रहे हैं काढ़ा पकते पकते देखिए 2 मिनट हो चुका है। आप देख रहे हैं 2 मिनट में इसका कलर कैसे चेंज हो गया है। तो अदरक ये पत्तियाँ पूरी तरह से इस पानी के अंदर अच्छे से आ गई। तो आँच को आप थोड़ा सा बढ़ा देते हैं जिससे पानी आधा हो जाए। ये देखिए पानी आप देख रहे हैं आधा हो गया इसकी क्वांटिटी, और ये बनके बिल्कुल हमारा काढ़ा रेडी हो गया है। ये देखिए किस तरह से इसका कलर चेंज हो गया है। तो ये काढ़ा तैयार हो गया है। तो अब इस स्टेज पे जब काढ़ा तैयार हो जाए तब आप इसमें डाल देंगे 2 पिंच के करीब काली मिर्च का पाउडर। काली मिर्च का पाउडर डालने से जो गले में खराश होते हैं, गले बैठने जैसे समस्या हो जाती है, उनको कफ जकड़े रहते हैं, उनको भी ये सही कर देता है। तो यहाँ पे आप 1 चुटकी काली मिर्च का पाउडर या 1/4 चम्मच जो काली मिर्च का पाउडर छोटे चम्मच से इसमें ज़रूर डालिएगा। काली मिर्च डाल के आपको इसको पकाना नहीं है। जब काढ़ा पूरी तरह से तैयार हो जाए उसके बाद आप काली मिर्च को डाला करिए, क्योंकि काली मिर्च की जो तासीर होती है बहुत गर्म होती है। तो गर्मी के सीज़न में आप इस तरह से पहले से डाल के काली मिर्च को नहीं पकाएंगे। तो देखिए पक चुका है। तो अब हम यहाँ पे 1/4 चम्मच के करीब काली मिर्च डाल दे रहे हैं और आँच को बस थोड़ा सा बढ़ा दे रहे हैं। 1 बॉयल 2 बॉयल आ जाता है, उसके बाद इसको बंद कर देंगे। और ये देखिए अब ये हमने गैस को ऑफ़ कर दिया है। अब ये पूरी तरह से ठंडा नहीं होना, हल्का सा गुनगुना रहेगा, तभी हम इसको छानेंगे। तो अब ये देखिए काढ़ा हमारा बन के तैयार हो गया। बस 1-2 उबाल हमने दे दिया है काली मिर्च डालने के बाद। अब इसको हम क्या करेंगे, एक स्ट्रेनर लेंगे, इसे छान लेंगे। और 1 गिलास देखिए ये जो काढ़ा बन के तैयार हुआ, इसे आप 2 बार ले सकते हैं दिन में, एक बार सुबह के टाइम पे और एक बार शाम के टाइम पे। और इस काढ़े को आप छान के या फिर ऐसे ही ढक के कवर करके रख दीजिए। शाम के टाइम पे हल्का सा गुनगुना करके आप इसे पीजिए। और इसे गुनगुना ही सुबह सुबह आपको सबसे पहले इस काढ़े को पीना है। इसको पी के आप देखें इतना मैजिकल ये काढ़ा होता है, ये बहुत फ़ायदेमंद होता है आपके जो गर्मियों के सीज़न में सर्दी जुकाम, आजकल देखिए गर्मियों में कितनी तेज़ी से सर्दी जुकाम फैल रहा है और ये गले में इतनी तेज़ी से खराश होने लगता है, गला बैठने लगता है, उन सारी बीमारियों में आपको बहुत आराम देगा। दोस्तों देखिए इसमें मीठा वगैरह हमने कुछ भी नहीं डाला। आप बनाते समय इसमें देसी खांड है या फिर मिश्री का पाउडर डाल के आप इसको ज़रूर बनाइए, या फिर 1 चम्मच यहाँ पे शहद बनने के बाद काढ़े को जब काढ़ा तैयार हो जाए तो 1 चम्मच शहद डाल के पीजिए। शहद क्या करता है, गले में जो खराश होती है उसकी समस्या को दूर करता है। गले में छाले वगैरह या टॉन्सिल बढ़ जाती है तो उसमें भी आराम देता है। तो आप सर्दी जुकाम में इस तरह से 1 चम्मच शहद इस काढ़े के साथ ज़रूर डाल के पीजिए। दोस्तों इस काढ़े को आप पिएंगे आपको इससे बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। यह आजमाया हुआ नुस्खा है। इसको घर में इस समय इतनी तेज़ी से गर्मियों में फैल रहा है, घर में भी कई मेंबर को इस तरह से सर्दी खांसी जुकाम गले में इन्फेक्शन हो गया। इसको सिर्फ 1 दिन पहले दिन ही इसका रिज़ल्ट मिला है। इसे लगातार हमने 1 हफ्ता पिया है, इसके बहुत बढ़िया रिजल्ट है। ये पूरी तरह से इस बीमारी को दूर कर दिया है। तो आप भी इसके लाभ को उठाइए और वीडियो पसंद आए तो दूसरों के साथ ज़रूर शेयर किया करिए, अपने फ्रेंड सर्कल में, अपने दोस्तों के साथ। और चैनल पे नए हैं तो उसे सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। वीडियो को लाइक ज़रूर दीजिएगा। इसी के साथ अपना खूब ख्याल रखते मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ। थैंक यू, बाय बाय, टेक केयर।